नमस्कार दोस्तों, छत्तीसगढ़ मौसम समाचार में आप सबका स्वागत है। छत्तीसगढ़ के जिलों में सारा दिन बादल से भरा रहने की उम्मीद है। कई इलाकों में धूप छांव बने रहेगी। कुछ समय बाद तूफानी बूंदाबांदी की संभावना, विशेषकर दोपहर और शाम के समय। छत्तीसगढ़ मौसम विभाग नारंगी चेतावनी जारी की है उन जिलों के लिए जहां बहुत भारी बारिश हो सकती है, जैसे कि महासमुंद, रायपुर, धमतरी, गरियाबंद, बलौदाबाजार, महासमुंद, दुर्ग, बालोद, बेमेतरा, कबीरधाम, कवर्धा, बिलासपुर, मुंगेली, बस्तर, जगदलपुर, कोंडागांव, नारायण, दंतेवाड़ा, सुकमा, बीजापुर, कांकेर जिला सहित अन्य आसपास के जिलों में लगभग 24 घंटे में यहां स्थिति बनी रह सकती है, यानी पूरे दिन कुछ न कुछ बारिश या गरज चमक के साथ बूंदाबांदी हो सकती है। बस्तर, बेमेतरा, बिलासपुर और दंतेवाड़ा में भारी बारिश की संभावना है। साथ ही पीली चेतावनी, राजधानी रायपुर में गहरे बादल और बूंदाबांदी की संभावना है। मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार 20 से 50 मिलीमीटर बारिश हो सकती है। 26 सितंबर 2025 को छत्तीसगढ़ में मौसम सामान्य से सक्रिय रहने की उम्मीद है। दिन भर बादल छाए रहेंगे और दोपहर के और शाम के बीच इलाकों में तूफानी बारिश या गरज चमक के साथ संभावना है। नारंगी चेतावनी उन जिलों के लिए है जहां बहुत ज्यादा बरसात की संभावना अधिक है, जैसे कि अभी वीडियो में बताया गया कि महासमुंद, रायपुर और आसपास के जिलों में। इनके अलावा अन्य जिलों में भी भारी बरसात की संभावना के साथ पीली चेतावनी भी जारी। रायपुर जैसे केंद्रों में भी मध्य स्तर की बारिश हो सकती है, विशेषकर दोपहर और शाम के समय। अनुमान है कि 25 से 50 मिलीमीटर तक बारिश हो सकती है। यहाँ बारिश कुछ जगहों पर अचानक तीव्र रूप से ले सकती है। बाहर जाते समय छाता, रेनकोट साथ रखें। अगर वीडियो कैसी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ, और कमेंट करके ज़रूर बताएं आप इस वीडियो को किस शहर या किस गांव से देख रहे हैं। मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ।